कह रहे हैं? कह रहा हूँ आप अपने बाइक के 3 हॉर्न दें, तीसरे हॉर्न पे गो करें। ठीक है, 1 मिनट ज़रा, इनकी कीज़ की बड़ी आवाज़ आती है फिर। मुझे हाँ वो पता क्या, फिर ऐसा लगता है जैसे किसी बाइक में से आवाज़ आ रही है कोई। बल्कि हॉर्न आप करें, आपके हॉर्न की ज़रा आवाज़ तेज़ है।